अगर आप वीकेंड में कैंप साइट के लिए खूबसूरत सी जगह जाना चाहते हैं तो मैं आपको बताता हूँ नैनीताल की एक खूबसूरत सी जगह के बारे में, जो कि पनघोट में स्थित है और यहाँ पर जाने का रास्ता खूबसूरत और एडवेंचर के साथ भरा हुआ है। यह जगह बर्ड सेंचुरी के लिए फेमस है और ब्यूटी ऑफ नेचर से भरी हुई है। वर्कलोड को किक आउट करके यहाँ पर आकर आप अपने सारे टेंशन भूल जाएंगे। यह जगह इतनी शांत है कि आप ठंडी ठंडी हवा के साथ डिफरेंट बर्ड्स के साउंड का आनंद ले पाएंगे। कैंप साइट के साथ आप यहाँ के ब्यूटीफुल वाटरफॉल का भी मजा ले सकते हैं। यहाँ का टेंट अरेंजमेंट काफी खूबसूरत है और अंदर से बहुत ही स्पेशियस भी है। आप यहाँ पर काफल के खट्टे मीठे फलों का भी आनंद ले सकते हैं। डीजे में लाउड म्यूजिक के साथ यहाँ पर डांस कर सकते हैं। आप यहाँ पर अदर एक्टिविटीज के साथ बॉन फायर का भी मजा ले सकते हैं। यहाँ का नाइट व्यू बहुत ही अमेजिंग होता है। यह जगह फैमिली के साथ क्वालिटी टाइम स्पेंड करने के लिए बहुत सुंदर है। इनका पैकेज 1600 रुपीज पर पर्सन पर डे के हिसाब से शुरू होता है, जिसमें आपका ब्रेकफास्ट, लंच, स्नैक्स और डिनर प्लस वाटरफॉल ट्रैकिंग भी इंक्लूड है। यहाँ पर आपको वेज, नॉन वेज सभी तरह की डिशेस मिल जाएगी। तो सोच क्या रहे हो, स्क्रीन पर दिख रही डिटेल पर कॉल करके अब भी अपना पैकेज बुक कर लो।